Hello everyone, I'm Mr. Dinesh Sharma and today we will talk about geography of India, its size and location. So first of all we will see location of India on the globe. So here is the picture of globe and as we know there are three imaginary lines on the earth. Equator at the very center, it divides the earth into two equal parts. Then we have tropic of Cancer on the northern side of the equator and on the southern side of the equator we have tropic of Capricorn. So from equator India lies in the northern hemisphere. These lines, horizontal lines are called latitudes and the vertical lines are called longitudes. यदि longitude के हम reference देखें India eastern side पे आता है और latitude means equator के अगर reference से हम देखें तो इंडिया नदर साइड में आता है. सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द लोकेशन ऑफ इंडिया. इंडिया लाइज इन द नदर हेमिस्फीयर दैट वी हैव टॉक देयर. लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ इंडिया इज, लैटिट्यूडनल एक्सटेंट मींस फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट एंड दिस एक्सटेंट इज 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ टू 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ एंड द लोंगिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ इंडिया इज 68 degree 7 minute east to 97 degree 25 minute east. This is here in Gujarat, 68 degree 7 minute east to Arunachal Pradesh, 97 degree 25 minute east. So then we have size of India. Total area of India is 3.28 million square kilometer. And this is 2.4% of the total area of world. पूरे वर्ल्ड का जो एरिया है 510 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली, उस एरिया का 2.4% एरिया है इंडिया का. इंडिया की जो कोस्ट लाइन है मींस दिस पार्ट दैट इज नियर द कोस्टल एरियाज एंड इंक्लूडिंग अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, दिस इज 7516.6 किलोमीटर. लैंड बाउंड्री ऑफ इंडिया इज 15,200 किलोमीटर. इसमें हम कोस्ट लाइन को इंक्लूड नहीं करते हैं, सिर्फ लैंड बाउंड्री की बात की गई है. अब आइए हम एक बार देखते हैं इंडिया के जो फार्थेस्ट पॉइंट है. नदर मोस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया इज इंदिरा पोल. इंदिरा पोल है नदर मोस्ट पॉइंट. सदर मोस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया मेन लैंड, आई एम टॉकिंग अबाउट इंडिया मेन लैंड, दिस इज कन्याकुमारी. एंड सदर मोस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया यूनियन, यूनियन मीन्स इंक्लूडिंग यूनियन टेरिटरीज अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, सो दिस इज इंदिरा पॉइंट. There is a difference. See the difference. This is the southernmost point of India mainland, Kanyakumari, and this is the southernmost point of India Union, including Union Territory. This is Indira Point. Westernmost point of India is Guhar Moti. This is in Gujarat. Easternmost point of India is Kibutu. This is in Arunachal Pradesh. So, चार हमने farthest point इंडिया के देखे हैं. Northern most point is Indira Pole. Southern most point of India mainland is Kanyakumari. Southern most point of India Union is Indira Point. Western most point is Guhar Moti. Eastern most point is Kibutu. So these are the four farthest point of India. Now we will see north to south distance of India. This is 3214 kilometer. West to east from Gujarat to Arunachal Pradesh, the distance is 2933 kilometer. So now let's talk about the standard meridian of India. India में जो time है वो कैसे set किया जाता है? जब आप watch में देखते हो, when you set the time in the watch, we set plus 5:30 means 5:30 घंटे हमें standard time में add करने होते हैं. Standard time हमारा कौन सा है? ग्रीनविच जीएमटी जिसको हम बोलते हैं. जीएमटी आपका वॉच में यहां पर लिखा होता है. ग्रीनविच मेरिडियन टाइम जो आपका है वहां से सेट होता है. सो ग्रीनविच मेरिडियन टाइम ये कहां पर है? प्राइम मेरिडियन इसको बोलते हैं और ये लंदन में है, इंग्लैंड में. वहां से हर एक कंट्री का टाइम सेट किया जाता है. तो इंडिया में हम देखें गुजरात और अरुणाचल प्रदेश में अप्रोक्सीमेटली 30 डिग्री का हमारा डिफरेंस आ जाता है. 1 डिग्री इज इक्वल टू 4 मिनट, सो 30 डिग्री इक्वल टू 120 मिनट्स. So there is a difference of approximately 120 minutes between the timing of Arunachal Pradesh and Gujarat. So इस confusion को दूर करने के लिए हमने क्या किया है? Standard time set किया है.
ताकि पूरे इंडिया में एक ही टाइम को फॉलो किया जाए। और ये टाइम हमारा कितना है, इसकी वैल्यू है 82 डिग्री एंड हाफ मिनट ईस्ट, 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट ये हमने सेट किया है। एंड इट पासिस थ्रू द स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश एंड देयर इज अ प्लेस दैट इज कॉल्ड मिर्जापुर, उसमें से होकर ये गुजरती है। सो इट हैज बीन सेट अकॉर्डिंग टू दैट। अब जैसे हम बात करें अरुणाचल प्रदेश में सूर्य सबसे पहले निकलता है और उसके लगभग 2 घंटे बाद गुजरात में दिखाई देता है। सो इस टाइम की कंफ्यूजन को हमने दूर कर दिया है एंड दिस इज कॉल्ड IST इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। सो वी हैव टॉक्ड अबाउट द साइज एंड लोकेशन ऑफ इंडिया, नॉर्थ टू साउथ डिस्टेंस, वेस्ट टू ईस्ट डिस्टेंस वी हैव टॉक्ड अबाउट। इन आवर नेक्स्ट वीडियो वी विल टॉक अबाउट स्टेट्स एंड कैपिटल्स, यूनियन टेरिटरीज एंड most particularly we will see the trick how to learn and remember the northeastern states and their capitals. Thank you very much.